पार्ट 4 तीसरा ताला, अंधेरों की झील। जरीन ने तीसरे ताले की चाबी धीरे से घुमाई। ताले से एक ठंडी नमी भरी हवा निकली और जमीन फिर से हिलने लगी। अचानक उसके पैरों के नीचे की रेत खिसकने लगी। वो घबराकर पीछे हटना चाहती थी, मगर तब तक देर हो चुकी थी। रेत एक खाई बनाकर धसक गई और जरीन उसके साथ नीचे गिर पड़ी। उसे महसूस हुआ जैसे वो अंतहीन अंधेरे में गिर रही हो। उसके कानों में सिर्फ अपने दिल की तेज धड़कनें सुनाई दे रही थीं। फिर अचानक छपाक वो पानी में गिरी। जब उसने ऊपर देखा तो पाया कि वहां कोई आसमान नहीं था। हर तरफ घना अंधेरा था। ये एक विशाल झील थी, मगर काली, गहरी और रहस्यमयी। उसके किनारे दिखाई भी नहीं दे रहे थे। पानी में अजीब सी ठंडक थी, जैसे वो जरीन की हड्डियों में उतर रही हो। जरीन ने खुद को संभाला और किनारे की ओर तैरने की कोशिश की, पर जैसे ही उसने हाथ मारा, उसके पैरों को किसी ठंडी चीज ने छू लिया। वो डर कर चीख उठी और देखा पानी के नीचे से धुंधली परछाइयां उठ रही थीं। ये परछाइयां किसी पुराने जमाने के लोगों जैसी लग रही थीं, जिनके चेहरे झील में डूबकर गल चुके थे। उनकी आंखें खाली गड्ढों जैसी थीं और मुंह से स्याह पानी बह रहा था। वे सब जरीन की ओर बढ़ने लगे। डरी हुई जरीन ने अपनी आंखें बंद कर लीं और बुदबुदाई, मुझे इस रास्ते से गुजरना ही होगा, मुझे हार नहीं माननी। जैसे ही उसने हिम्मत करके अपनी आंखें खोलीं, झील की लहरें अचानक रुक गईं। फिर झील के बीचों बीच एक हल्की सी चमक दिखी। जरीन ने देखा वहां एक चट्टान थी, जिस पर तीसरे ताले का सुनहरा बक्सा रखा था। वो तैरती हुई वहां पहुंची। उसके कपड़े भीगकर झील के पानी से चिपक गए थे। उसके होठ नीले पड़ गए थे, मगर उसकी आंखों में अभी भी वही जिद थी। उसने कांपते हाथों से बक्से की ओर बढ़कर उसे खोला। जैसे ही तीसरा ताला खुला, पूरी झील रोशनी से भर गई। वे डरावनी परछाइयां अचानक मुस्कुराती हुई आकृतियों में बदल गईं, मानो किसी ने उनके दुख और डर को मिटा दिया हो। जरीन ने राहत की सांस ली। अब उसका रास्ता साफ था। वो किनारे की तरफ चलने लगी, और जैसे ही उसने झील से बाहर कदम रखा, वो फिर उसी रेगिस्तान में थी जहां से वो आई थी। मगर अब उसके हाथ में तीसरे ताले की छोटी सी चाबी भी थी, जो इस सफर में उसकी जीत का गवाह थी। पार्ट 5 चौथा ताला, पत्थर की गुफा देखने के लिए हमारे चैनल कार्टून स्टोर को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और बेल आइकन दबाना न भूलें।